बनाने वाले हैं भिंडी की टेस्टी रेसिपी। तो चलिए देखते हैं। इसके लिए हम लेंगे मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल, लेडी फिंगर भिंडी, ग्रीन चिली, हरी मिर्च, सॉल्ट यानी नमक। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले ऑयल डालें और उसके बाद ग्रीन चिली और उसके बाद उसमें भिंडी डाल दें। भिंडी डालने के बाद उसमें नमक डालें स्वाद के अनुसार और उसके कुछ मिनट बाद सीटी लगा दें और लीजिए हमारी भिंडी तैयार है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब ज़रूर करना।